एक क्वेश्चन रेज हुआ है जनाब मेरे व्यूअर की तरफ से कि मैं खांसी का शरबत पीता हूं तो मुझे नींद आना शुरू हो जाती है। और दूसरा क्वेश्चन उसने रेज किया है कि मैं खांसी का शरबत जो है वो रोज इस्तेमाल कर सकता हूं। तो व्यूअर्स जान लीजिए कि कफ सिरप या खांसी के शरबत में थोड़े से सेडेटिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि थोड़े से आपको गनूदगी देते हैं या थोड़ी से नशा आवर से होते हैं, तो आपको नींद आती है। और इस बात को भी जान लीजिए कि खांसी का शरबत अपनी रूटीन में शामिल नहीं करना चाहिए, आपको एडिक्शन हो सकती है, क्योंकि इसमें एंटीहिस्टामिन्स होते हैं जो कि आपको गनूदगी लेकर आते हैं और नींद लेके आते हैं, और आपका ब्रेन जो है वो स्लो हो जाता है, और स्लो होता है और काम डाउन हो जाता है। तो आप कहते हैं कि मुझे फर्क पड़ रहा है या मुझे सुकून मिल रहा है या मुझे नींद अच्छी आ रही है, तो इससे आप बिल्कुल सहमत ना हो और अपने जो खांसी के शरबत को डॉक्टर की गाइडेंस के हिसाब से आपने इस्तेमाल करना है। अगर आप खांसी का शरबत रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो याद रखिएगा ये आपका बीपी भी कम कर सकता है, आपको ड्राउजीनेस भी रहेगी, आपको एडिक्शन भी हो सकता है और आपका लिवर लोड भी जो है बढ़ सकता है। देखें, खांसी जो है वो दो तरह की होती है, एक तो प्रोडक्टिव कफ होती है जिसे बलगमी खांसी कहते हैं, एक ड्राई कफ होती है जो से खुश्क खांसी कहते हैं। दोनों का इलाज ये है कि अगर आपको खुश्क खांसी है, टैबलेट्स मिलती हैं लोजेंजेस, वो आप उसका इस्तेमाल कर लें और अपने पानी को बेहतर कर लें, पानी के इस्तेमाल को बेहतर कर लें। नंबर 2 पे प्रोडक्टिव कफ जो है, जो बलगमी खांसी है, उसके लिए आप स्टीम लें और हनी यानी शहद का इस्तेमाल करें। अगर आपकी खांसी में फिर भी फर्क नहीं पड़ रहा तो आपने शरबत की तरफ जाना है, और शरबत भी जो है वो आपने खुद से यूटिलाइज नहीं करना, डॉक्टर की हिदायत लाजमी शामिल है।